माता पिता ने जन्म दिया पर गुरु ने जीने की कला सिखाई है। माता पिता ने जन्म दिया पर गुरु ने जीने की कला सिखाई है। ज्ञान, चरित्र और संस्कार की शिक्षा हमने गुरु से पाई है। ज्ञान, चरित्र और संस्कार की शिक्षा हमने गुरु से पाई है। शुभ गुरु पूर्णिमा।